नमस्ते दोस्तों। आज मेरे चैनल में वापस से आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। आज हमने हमारे घर में एक्चुअली ये फायर पीट है और बाहर बहुत ठंडी है। ऑलमोस्ट आई थिंक -1 डिग्री जो है टेम्परेचर है, तो बहुत ठंडा है। तो हमने प्लान किया है आज जो है बोन फायर करेंगे घर में, बिकॉज़ मेरी डॉटर चुमचुम भी कनाडा से आई हुई है। तो हम एक साथ सब बैठेंगे, थोड़ा गेट टुगेदर करेंगे, मेमोरी शेयर करेंगे, डिनर करेंगे साथ में। तो आपको वो सब मैं दिखाऊंगी। तो चलो अभी देखते हैं किचन में बच्चे लोग क्या कर रहा है। हाँ देखो, ये बच्चे लोग बोला मम्मा आज आप एकदम फ्री रहो, आज हम जो है प्रिपेयर करेंगे। तो चुमचुम जो है गार्लिक ब्रेड में बहुत एक्सपर्ट है, बहुत अच्छा बनाती है। फर्स्ट टाइम मैं भी टेस्ट करूँगी, बिकॉज वो कनाडा में ट्राई किया है। जब भी उसको भूख लगती है तो ऐसा कुछ बनाती है वो गार्लिक ब्रेड। तो देखो बनाया उसने, बहुत ही टेस्टी दिख रहा है मुझे। तो अभी टेस्ट करूँगी। और उन्नू जो है मैक एंड चीज़, बिकॉज वो एक्सपर्ट है, बॉम्बे से ही हमारी डॉटर, उसका फेवरेट है। तो वो दोनों बोले मम्मा आज बैठो हम बनाते हैं। तो आज हम डिनर में वही करेंगे और साथ में बैठ के खाएंगे, बातें करेंगे, कुछ मेमोरीज अपनी शेयर करेंगे। और ये भी एक स्टार्टर बनाया है मेरे हस्बैंड ने, किशोर ने, स्प्राउट जो हम लोग का एकदम फेवरेट है हमारा। उसमें उन्होंने नमकीन है, कोरिएंडर लीव्स कट किया है, अनियन, तो बहुत ही डिलीशियस होता है। और थोड़ा साथ में आप देख सकते हो बैठे हुए हैं। से हेलो। तभी बैठेंगे हम, गाना वाना गाएंगे साथ में, आपको दिखाएंगे फिर, ठीक है फ्रेंड्स। तो मुझे बचपन का याद है, जब ठंडी होती थी हमारे यहाँ, तो हम लोग जो है उसको बोलते हैं पाट, या गोरसी होती है, उसमें आग जलाते थे। तो बचपन में आलू भूनते थे। अभी हमारे पास क्या है, स्वीट तो कैरियोके का टाइम। मैं और मेरे हस्बैंड एक गाना जमाने के बाद साथ में गाने जा रहे हैं। बट मैंने उनका ही फेवरेट सॉन्ग लिया है, तो उनका फेवरेट सॉन्ग वो गाएंगे हम। तो अच्छा लगे तो झेलो। चलो स्टार्ट करते हैं। मेरे मन को किया तूने क्या इशारा, बदला ये मौसम, लगे प्यारा जग सारा, छूकर मेरे मन को किया तूने क्या इशारा, बदला ये मौसम, लगे प्यारा जग सारा, छूकर मेरे मन को किया तूने क्या इशारा। जो फेवरेट खुद का ऑल टाइम जो गाना है वो भी मैं थोड़ा गुनगुनाऊंगी, बिकॉज मेरा अभी कैरियोके का माहौल क्रिएट हो चुका है, तो मुझे बहुत मन हो रहा है गाने का। तो आप सब लोगों के लिए ये गाना समर्पित है। सारंगा तेरी याद में मैंने हुए बेचैन, सारंगा तेरी याद में मैंने हुए बेचैन, ओ मधुर तुम्हारे मिलन बिना दिन कटते नहीं रहे, ओ
हमारा कन्ना देखिए रोस्ट हो चुका है। टेस्टी, वो दिखाना था आपको इसलिए दिखाया। लास्ट आइसक्रीम आ चुका है हमारे पास। बहुत इंजॉय किया हमने, बहुत सारा, मतलब बहुत लंबा वीडियो तो नहीं बना सकते, बहुत सारा मेमोरी शेयर किया। बहुत टाइम के बाद हम एक साथ बैठे, चुम चुम इतने सालों से, हमारी डॉटर 3 सालों से, बहुत टाइम बाद, फादर खुद 2 साल बाद मिले, तो हमने एक साथ खाना खाया, बहुत सारी बातें की, बहुत सारे मतलब जो भी मेमोरी जो शेयर किया, और गाना गाया बहुत ज़माने के बाद मैंने अपने हस्बैंड के साथ में। तो आज का दिन बहुत ही मेमोरेबल होगा मेरे लाइफ के लिए, बहुत ही अच्छा होगा। और इसको मैंने एक कैमरे में कैद कर लिया है। अच्छा हुआ एक चैनल शुरू किया, कभी भी उस चैनल में हमारा जो ये मेमोरीज है वो रिकॉर्ड रहेगा। एनी टाइम वी कैन सी किस डेट में क्या क्या हमने किया था। सो आई होप आप सबको जो भी मैंने शेयर, जो भी मैंने आज बहुत क्लोज होके अपना फैमिली का सारी चीज़ें दिखाई हैं आपको। और मैं भी आपके लिए विश करूँगी कि आप सब भी फैमिली के साथ ऐसा एक गेट टुगेदर हमेशा बीच बीच में किया करो, क्योंकि टाइम जो है ऐसे भागता जा रहा है, लाइफ में टाइम वापस नहीं मिलने वाला है। तो चीज़ें क्रिएट करो, मेमोरी बनाओ, खुश रहो, एंजॉय करो, हैप्पी रहो, क्योंकि लाइफ में तो सुख दुख लिखा ही है। काम करना है, हार्ड वर्क करना है, खुश रहना है और अच्छा टाइम बिताना है। ठीक है गाइस, फिर मिलेंगे एक अच्छे सब्जेक्ट, अच्छे वीडियो के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखो। रात हो चुकी है, 12:30 बज चुके हैं। गुड नाइट, थैंक यू सो मच, बाय बाय, टेक केयर।